Hello everyone, welcome to all. Today we will know how to write isomer of any carbon compound. This topic is related to carbon and its compound from class 10th NCERT. Before starting, we should know what is isomer. So isomer, it is made from two words, iso and mer. So iso means same and mer means molecular formula. So which have same molecular formula but have a different structures or arrangement of the atoms. तो आइसोमर वैसा टर्म है जिसमें मॉलिक्यूलर फार्मूला तो सेम होगा लेकिन उसका स्ट्रक्चर हम डिफरेंट तरीके से बना सकते हैं. वो कैसे, वो हम लोग आगे देखेंगे. पहले हम लोगों को जानना है कि मॉलिक्यूलर फार्मूला क्या है. मॉलिक्यूलर फार्मूला एक रिप्रेजेंटेशन है एटम्स का जो कि कंपाउंड में होता है. जैसे हम लोग एक एग्जाम्पल ले सकते हैं मीथेन. हम लोग सारे लोग जानते हैं कि CH4 को मीथेन बोलते हैं. तो CH4 यहाँ कार्बन का नंबर कितना है 1, हाइड्रोजन का नंबर कितना है 4. सो दिस इज़ द रिप्रेजेंटेशन ऑफ मॉलिक्यूलर फार्मूला. अब इसे हम लोग स्ट्रक्चर में कैसे लिखेंगे, दैट इज द स्ट्रक्चर फार्मूला. टुडे ओनली वी विल टॉक अबाउट द अल्केन ग्रुप. वी नो दैट इन कार्बन वी कैन अरेंज कार्बन, कार्बन कैन फॉर्म द कंपाउंड कार्बन कार्बन एटम्स दैट अकॉर्डिंग टू द सिंगल बॉन्ड. कार्बन कार्बन कंपाउंड सिंगल बॉन्ड दैट इज अल्केन ग्रुप. कार्बन कार्बन हैव ए डबल बॉन्ड दैट इज अल्कीन ग्रुप. एंड कार्बन कार्बन हैव ए ट्रिपल बॉन्ड दैट इज अल्काइन ग्रुप. टुडे ओनली वी विल टॉक अबाउट the carbon carbon compound which have single bond present within them. So that formula for alkane is CnH2n+2, means that carbon have, if carbon is present one in number, then one n is equal to 1, then one here 2 into 1 is equal to 2 plus 2, that is 4. So CH4, that is the first formula for alkane group that we call as a methane. This is methane. Then how to write for this isomer structure? For this, first we know that carbon has a valency 4. How? Carbon has atomic number. See, carbon has atomic number of carbon is 6. So we can represent electron present within the carbon atom as 2 and 4. Okay. So for 2 and 4 it is present electron, we can represent this. So 2, 4, then valence electron is outermost electron, that is 4. Valency is also 4 because carbon has a capacity to take 4 carbon atoms or lose 4 carbon atoms, that has tetravalency. Carbon has a tetravalency, means carbon has 4 spaces to fill with other compounds or with other atom. So this we can arrange CH4. So this is the representation of methane in structure. So this is structural formula for methane. So is it possible to make isomer for methane group? Can we reshuffle the carbon compound? No, because only one carbon is present, we can't reshuffle any carbon compound here. So here we cannot make any isomer, not possible. Isomer is not possible for methane group. Then next one is, if we are talking about alkane group, then 2 we will take in the place of N. So C2H2 × 2, 4 + 2, 6. C2H6, that is the formula for ethane. Okay, how we will represent this ethane in a structure? So 2 carbons is present, only single bond because this is alkane group. So this is C2. Then we know carbon has 4 valency, 4 spaces to fill, this 1, 2, 3 and 4. Here 1,
2, 3, 4. So in the place of their vacancy, they we can fill H. Okay, this is the structure for ethene. Can we reshuffle this carbon compound within them? No. So no isomer is possible for this also. Not possible. Isomer is not possible for methane or ethane. Okay, let's talk next. What will come next? If N is equal to 3, then in the place of C, N means C3, carbon 3, then H 3 into 2, 6 plus 2, 8. This is the formula for that we know about that if carbon has 3, then we call that as a propane, because 3 carbon means prop, and any we can connect for the alkane group. So here the 3 carbons we have to make. Okay, 1, 2, 3. This is the straight chain for carbon. Then 1, 2, 3, 4 valency. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Okay. H we can fill here. C. Okay. So can we arrange this propane within them? Means the carbon we can reshuffle or not? If we will अगर हम लोग इस कार्बन को हटाते हैं यहाँ से और इस कार्बन में उसे जोड़ते हैं तो भी एक स्ट्रेट चेन ही बनेगा. इस कार्बन को हटा के फिर इस कार्बन में जोड़ते और इस कार्बन में, तो भी वह स्ट्रेट चेन ही बनेगा. तो इसके लिए भी आइसोमर नॉट पॉसिबल. ओके, नेक्स्ट व्हाट इज दैट. अगर सी कार्बन की का नंबर अगर 4 हुआ तो सी 4, देन 4, 2 जा 8 एंड 2 10, सी 4 H 10. दैट इज द फॉर्मूला फॉर ब्यूटेन. फॉर कार्बन 4 वी कॉल ब्यूट एंड फॉर अल्केन ब्यूटेन. हाउ वी विल राइट फॉर कार्बन 4? 1, 2, 3, 4. For writing any isomer of carbon compound, first we have to write the simple chain, simple structure. Then we have to make the isomer. Okay. 1, 2, 3, 4. That you have learned this. So H we can arrange here. Okay. Hydrogen. Okay. Here 4 carbons are present. So for this, what we can do? This carbon or this carbon we can reshuffle. यहाँ से carbon को हटा सकते हैं या यहाँ से carbon को हटा सकते हैं. Let's see. 1, 2, 3. जब भी आइसोमर हम लोग बना रहे हैं उस पहले क्या करना होता है, लास्ट वाले कार्बन को हटा के उसे बीच वाले और नेक्स्ट वाले में उसे अरेंज करते हैं. अभी हम लोगों ने एक कार्बन को यहाँ से हटाया, या तो ये या तो ये. तो ये अगर ग्रुप को हम लोगों ने हटाया, ये कौन सा ग्रुप है? CH3, क्योंकि यहाँ हाइड्रोजन 3 है. इसे हम लोग अरेंज करेंगे. अगर इस कार्बन पे अरेंज करते ये लास्ट वाले, तो ये फिर से सिंगल चेन बन जाएगा. यहाँ पे भी करते तो फिर ये लॉन्ग चेन बन जाएगा, मतलब लॉन्ग सिंगल चेन बन जाएगा. तो हम लोग यहाँ और यहाँ इसे अरेंज नहीं कर सकते. तो बचा कौन सा प्लेस? सिर्फ बीच वाला प्लेस. तो यहाँ पे हम लोग ये जो पार्ट है इसे हम लोग यहाँ पे जैसा है वैसा ही रख देते हैं.
ओके, अब आप लोग हाइड्रोजन को ऐड कर सकते हैं। ये तो ब्यूटेन है, हम लोग जानते हैं। ये कौन सा कंपाउंड बना? यहाँ पर भी अगर आप हम लोग देखते हैं तो कार्बन की संख्या कितनी है, 1, 2, 3 एंड 4, राइट। एच कितना है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10। हाँ, मतलब आइसोमर लिखते समय हमें ये चीज़ का ध्यान रखना है कि जो उसका ओरिजिनल फार्मूला है, ओरिजिनल उसका मॉलिक्यूलर फार्मूला है, वो चेंज ना हो। स्ट्रक्चर चेंज हो लेकिन उसका नंबर ऑफ एटम जो उसमें प्रेजेंट है वो चेंज ना हो, तो ये उसके हिसाब से करेक्ट है। तो इसे हम लोग नेमिंग क्या देंगे IUPAC नेमिंग में, दिस इज एन ब्यूटेन। लॉन्ग चेन को हम लोग एन ब्यूटेन कहते हैं या सिंपल ब्यूटेन भी बोल सकते हैं। और इसे क्योंकि ये कार्बन के दूसरे पोजीशन पे, वो हम लोग IUPAC में देखेंगे कि कैसे कार्बन्स का नेमिंग करना है, कार्बन कंपाउंड्स का। दिस इज इफ़ वी विल सपोज वन कार्बन, वी हैव टू गिव द नेमिंग ऑफ कार्बन फ्रॉम द साइड। ओके, दिस साइड ऑल्सो यू कैन टेक, दिस साइड ऑल्सो मीन्स लेफ्ट और राइट यू कैन टेक, बट दैट शुड बी स्ट्रेट लॉन्ग चेन। हाँ, 1, 2, 3 स्ट्रेट लॉन्ग चेन। सो दिस इज 1, 2, 3। सो इन द सेकेंड पोजिशन विच इज अटैच, दैट इज दिस इज द मिथाइल ग्रुप। CH3 इज मिथाइल इथाइल मीन्स द ग्रुप विच इज सब्स्टिट्यूएंट विच इज एडेड विद द कार्बन कंपाउंड, दैट इज मिथाइल और इथाइल ग्रुप लाइक दिस। सो CH3 मीन्स CH4 वी कॉल एज ए मिथेन, बट CH3 वी कॉल एज ए मिथाइल। ओके, सो मिथाइल इज अटैच इन द सेकेंड कार्बन कंपाउंड, सो वी कैन कॉल 2-methyl, दिस इज 2-methyl, एंड वट इज द लॉन्गेस्ट चेन, फॉर लॉन्गेस्ट चेन वी हैव टू गिव द नेमिंग 1, 2, 3, फॉर 3 प्रोपेन, सो 2-methyl प्रोपेन, 2-methyl एंड प्रोपेन। सो फॉर दिस ब्यूटेन ओनली 2 आइसोमर्स आर पॉसिबल, means from methane, ethane and propane no isomers are possible, but for butane 2 isomers are possible, 1 and 2. Okay, next we will see about the others. Butane after what will come? Pentane. Good. C5H12, that is pentane. Generally this pentane, butane, hexane comes in your exam. Okay, so pentane, what is pentane? C5H12. So first we have to write a simple structure for pentane. Simple structure means single chain, 1, 2, 3, 4 and 5. Then we can arrange the hydrogen in this. Okay, hydrogen, hydrogen, hydrogen. So for writing isomer, we can हम लोग ये साइड वाले से कार्बन को निकाल सकते हैं, कार्बन कंपाउंड को। अब ये पहले इसमें 5 कार्बन प्रेजेंट है, अब हम लोग 4 कार्बन्स में इसे रखते हैं। एक एक कार्बन करके हम लोगों को इसे निकालना है, 1, 2, 3, 4 कार्बन। ओके, देन व्हाट वी हैव टू डू, वन कार्बन वी हैव डिडक्टेड फ्रॉम दिस, सो वी कैन अरेंज आइदर इन दिस पोजीशन और दिस पोजीशन, योर विश। ओके, बट वी विल प्रीफर फ्रॉम दिस साइड, फ्रॉम द लेफ्ट साइड। दिस इज ऑल्सो सेकेंड पोजिशन, इफ वी विल टॉक, दिस इज ऑल्सो सेकेंड पोजिशन एंड फ्रॉम हेयर ऑल्सो इट इज सेकेंड पोजिशन। सो आई एम टेकिंग फ्रॉम दिस, फ्रॉम द लेफ्ट हैंड साइड। सो दिस विल बी दैट वी हैव टेकन दिस। ओके, सो दिस अगेन CH3. ओके, सो H वी कैन फील नाउ,
देन नेक्स्ट देन व्हाट वी कैन डू दिस टाइम वी विल रिमूव टू कार्बन कंपाउंड ना सो थ्री कार्बन वी विल टेक वन टू एंड थ्री ओनली ओके तीन कार्बन को हम लोगों ने यहाँ रखा दो कार्बन को निकाला इधर से भी ये सेकेंड पोजीशन इधर से भी सेकेंड पोजीशन तो यहाँ पे एक कार्बन जो हम लोगों ने हटाया और इधर से जो हम लोगों ने कार्बन हटाया उसे हम लोग यहाँ अरेंज कर देते अंडरस्टूड ओके हेयर योर ओके दिस विल मिक्स अप ना सो एच यू कैन ऐड नाउ बट ट्राई टू मेक दिस बाय द पेंसिल बिकॉज इफ एनी एरर विल कम्स यू कैन करेक्ट दैट थिंग्स सो दिस इज ओके फॉर पेंटिंग वी हैव मेड इट एनी अदर पॉसिबिलिटी फॉर द मेकिंग ऑफ आइसोमर फॉर पेंटिंग नो पेंटेन का सिर्फ तीन आइसोमर बन सकता है दिस इज जनरल पेंटेन ऑन एन पेंटेन वी कैन राइट दिस इज फ्रॉम हेयर वी हैव गिवेन द नेमिंग सो सेकेंड पोजिशन है सो टू इन सेकेंड पोजिशन मिथाइल इज एडेड टू मिथाइल देन लार्जेस्ट कार्बन चेन इज नेम वन टू थ्री फोर फोर मीन्स ब्यूटेन टू मिथाइल ब्यूटेन ओके फर्स्ट वी हैव टू गिव द नेमिंग फॉर दैट सब्स्टिट्यूएंट ग्रुप मीन्स द एडेड ग्रुप वी हैव टू गिव फर्स्ट नेमिंग ओके हेयर ऑल्सो इन सेकेंड पोजिशन मिथाइल इज एडेड हेयर वन हेयर वन हेयर सो इन सेकेंड पोजिशन ओनली टू मिथाइल ग्रुप मीन्स इन सेकेंड अपसाइड एंड डाउन साइड सो टू डाई मिथाइल बिकॉज टू मिथाइल सो डाई मिथाइल एंड दिस इज वन टू थ्री कार्बन कंपाउंड सो फॉर थ्री कार्बन कंपाउंड वी कॉल व्हाट वी कॉल प्रोपेन ओके वी हैव लर्न नो देन नेक्स्ट वी विल टॉक अबाउट हेक्सेन ग्रुप हेक्सेन मीन्स सी सिक्स एच फोर्टीन दिस इज हेक्सेन ओके अगेन व्हाट वी विल डू वी विल राइट द सिंपलर स्ट्रक्चर फॉर हेक्सेन वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सिक्स कार्बन ओके दिस इज द वैलेंसी मीन्स हाइड्रोजन अटैचमेंट ऑफ दिस कार्बन ओके दिस टाइम लीव द हाइड्रोजन अटैचमेंट यू कैन राइट और यू कैन लीव ऑल्सो सो दिस इज द सिंपलर स्ट्रक्चर ऑफ हेक्सेन सो दिस इज हेक्सेन एन हेक्सेन वी कैन कॉल बिकॉज नंबर ऑफ हेक्सेन सो दिस देन वाट वी हैव टू डू पहले हम लोग को क्या करना है एक कार्बन को हटाना है तो यहाँ पे छः कार्बन है हम लोग अगले वाले में पांच कार्बन को ही रखते हैं वन टू थ्री फोर फाइव ठीक है तो अब क्या करना है एक कार्बन को हम लोगों ने यहाँ से हटाया इस कार्बन को हम लोग इधर से सेकेंड पोजिशन पे क्योंकि फर्स्ट पे अगर रखेंगे तो वो फिर सिंपल कार्बन चेन बन जाएगा तो यहाँ नहीं रख के हम लोग सेकेंड में रखते हैं तो यहाँ पे अगर किया तो ये इस तरह का अरेंजमेंट होगा इसको क्या नेम देंगे टू मिथाइल पेंटेन बिकॉज दिस लॉन्गेस्ट चेन वन टू थ्री फोर फाइव दिस इज पेंटेन ओके देन नेक्स्ट व्हाट वी विल डू Because from here also it is second position. From here it is also second position. But third position also left. No? So now we will arrange on the third position. 1, 2,
3, 4, 5. अब इस बार थर्ड पोजीशन पे अरेंजमेंट होगा कार्बन का. सो मीन्स 3-methyl-pentane. ओके, अब क्या कर सकते हैं, ये पहला आइसोमर हुआ, ये सेकेंड आइसोमर हुआ, ये थर्ड, देन फोर्थ. फोर्थ आइसोमर में हम लोग क्या कर सकते हैं, कार्बन 1, 2, इस टाइम हम लोग 5 ना लेके 4 लेते हैं. 4, फोर कार्बन में अब क्या करना है, सेकेंड पोजीशन पे ही कार्बन को 2 बार अरेंज कर सकते हैं. 1, 2, 3, 4. फोर टू सिक्स हुआ. सो दिस इज 2-2-dimethylbutane. नेक्स्ट वन मोर पॉसिबिलिटी फॉर दिस कार्बन कंपाउंड इज लाइक दैट. सो फॉर दिस हेयर ओनली आई एम मेकिंग हेयर, इट इज नॉट पॉसिबल. ओके ओके. सो फॉर 5 नंबर 1, 2, 3, 4 ओनली. सो इन सेकेंड पोजिशन 1 carbon, इन थर्ड पोजिशन 1 carbon. सो दिस इज 2 इन सेकेंड पोजिशन, इन थर्ड डाई मिथाइल, बिकॉज 2-methyl ग्रुप इज एडेड, 2-3-dimethylbutane. ओके, दिस इज ऑल अबाउट द आइसोमर ऑफ द कार्बन कंपाउंड. होप यू विल लाइक दिस थिंग्स. वॉट यू हैव टू डू फॉर दिस, यू हैव टू प्रैक्टिस मोर एंड मोर, यू हैव टू ट्राई बाई योर्स. ओके, सो दैट्स ऑल फॉर टूडे. थैंक यू. If you like my video, please share with your friends. And if you are new to my channel, don't forget to subscribe. Thank you.